सो वो सब गाइस एंड आज बहुत ही खतरनाक होने वाला एपिसोड। आज मैं श्योर हूँ पक्का बहुत ही खतरनाक होने वाला है बिकॉज 2 एपिसोड पिछले निकल गए थे और उन 2 एपिसोड में मेरे को लगा दिखा देंगे कि सुबारू को किसने मारा, बट न नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं दिखाएंगे। क्यों दिखाएंगे? अगर दिखा दिया तो भाई उनका घाटा हो जाएगा बहुत बड़ा, है ना। पिछले एपिसोड में तुम लोगों को याद हो तो सुबारू को रात के समय उल्टियां होती हैं और बहुत ज़्यादा उसकी तबीयत खराब हो जाती है और बहुत ज़्यादा उल्टियां करता है वो। एंड अचानक से या उसकी डेथ हो जाती है और आई डोंट नो अचानक से कोई पीछे से आता है और पता नहीं कुछ मारता है, बट वो मारा किसने? ऐसा मारा सुबारू को, पहले तो उसका हाथ बिल्कुल यहाँ से अलग कर दिया, ठीक है। एंड दूसरी चीज क्या की? एंड या आर यू फकिंग किडिंग मी? दूसरी चीज क्या की? दूसरी चीज सुबारू का बिल्कुल यहाँ से पूरा अलग कर दिया, पूरा ऐसे मारा खींच के उसकी जो आई बॉल है ये वाली पूरी बाहर निकल कर आ गई और जमीन पर गोल गोल करके घूम रही थी। इतना गंदा तरीके से किसने मारा? ठीक है, तो अब गाइस ऑब्वियसली इट्स सो कॉमन थिंग, तुम लोगों का शक जाएगा, ठीक है। अब किस पर जाएगा वो डिपेंड करता है तुम्हारी सोच पर एंड मेंटेलिटी पे। या तो गाइस मेरा शक किस पर है? मेरा शक पता है किस पर है? जो मारने वाला था, मेरा शक है, देखो उधर एल्सा तो नहीं आ सकती है ना, बिकॉज एल्सा को तो रायनार्ड ने बहुत बुरी तरह से मारा था, तो ऑब्वियसली एल्सा क्यों आएंगी? या एल्सा भी हो सकती है मे बी, बट स्टिल चांसेस है रोजवाल और राम, बिकॉज राम से रात के समय रोजवाल बोलता है जब वहां पर वो मजे ले रहा होता है या उसी समय वो उससे बोलता है कि तुम्हें सुबारू पे शक है क्या स्पाई होने का? तो वो बोलती है हाँ थोड़ा बहुत है, मतलब मे बी हल्का फुल्का है। तो मतलब इट वॉज लाइक कि वो सस्पिशियस है सुबारू को लेकर कि वॉज स्पाई, तो मे बी उन्हें हल्का सा शक होता हो और वो सुबारू को काट देती हो। इट कैन बी राम, ठीक है। बाकी एनिमे का ये जो एपिसोड है बिगिन करके पता चलेगा कि क्या होने वाला है इसमें, बिकॉज आई एम सो एक्साइटेड। सो गाइस बिना किसी देरी के लेट्स बिगिन दिस। एंड अब तक लाइक नहीं करा जल्दी से लाइक कर दो एंड सब्सक्राइब नहीं करा चैनल पर नए हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर दो। और अगर मजे आ रहे हैं बहुत ही ज्यादा और पिछली अगर रीजीरो सीरीज नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर तुम और एपिसोड मैंने अपलोड कर रखे हैं, वहां पर एक प्लेलिस्ट बनी है रीजीरो की, तुम उसे भी जाकर चेक कर सकते हो। और अगर मुझसे बात करनी है पर्सनली तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन सोशल मीडिया की, वहां पर जाकर फॉलो कर सकते हो मुझे और मैं यहाँ ऑब्वियसली पक्का रिप्लाई दूंगा। एंड लेट्स बिगिन द एपिसोड। ओह माय गॉड, माय लेफ्ट, हाँ उसका हाथ कट गया था ना, या रिटर्न बाय डेथ। यहाँ पे सेफली तो आ गया बेटा, बट डरा दिया इस बार उन्हें। डोंट टेल मी कि अभी भी पता नहीं चलने वाला इस एपिसोड में कि किसने मारा। इस बार पूरा ही बाहर फेंका है। नहीं है बेट्रिस नहीं लग रही मेरे को जिस तरीके से। ऐसे कौन नहलाता है भाई? ऐसे कौन नहलाता है भाई? वाओ माय गॉड, पग कितनी क्यूट है भाई।
ये आवाज, ये रोज वाली था क्या? वो आवाज आई तो वो उसके पैर के झुमरू की थी। मैंने कहा था ना रोजवाल ने मारा ऐसे। ये तो पूरा चीज इस बार तो सब चीजें ही चेंज है इस बार तो कुछ। मतलब बीट्रीस नहीं है, बीट्रीस इसकी फिलहाल बेस्ट फ्रेंड है। मतलब इट वाज लाइक कि गाइस मैं ऐसा कर रहा था बीट्रीस पर, बाकी रैम पर नहीं किया मैंने। रैम से तो अभी इसका कोई बात या रिलेशनशिप कुछ भी नहीं हुई। अमीलिया पे फुल भरोसा कर सकता है ये, मैं भी अमीलिया पे फुल भरोसा कर सकता हूँ। एंड दूसरी और एक और मिल गई है जिस पर हम लोग फुल भरोसा कर सकते हैं, जो धोखा नहीं देगी, वो है बीट्रिस। बिकॉज इट वाज लाइक कि जब भी डिप्रेशन में होता है तो वो बीट्रिस के पास जाता है एंड बीट्रिस कभी भी मना नहीं करती एंड उसकी तरफ से हमेशा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता है। मतलब हाँ वो थोड़ा बहुत उल्टे तरीके से बोलती है, सीधा नहीं बोल पाती, बट स्टिल या वो बहुत सपोर्ट करती है सुबारू को। तो इट वाज लाइक कि दो भरोसेमंद हैं, बीट्रिस और अमीलिया फिलहाल तक, जो कि नहीं जिन्होंने सुबारू को नहीं मारा। कि कर सही है एक तरीके से। हाँ जुजुत्सु की बात हो रही है यहाँ पे। हाँ सामान मतलब मैजिक यूजर। माना एक्सट्रैक्टेड। रोजवाल भी नहीं कर सकता माना, हाँ खींच सकता। बट आई हैव अ क्वेश्चन कि रोजवाल और पक की क्यों, इसने बोला पक और मैं कर सकते हैं। पक और ये बेट्रिस दोनों मतलब माना खींच सकते किसी के शरीर में से, मतलब रोज बाल भी नहीं। तो पक तो एक वो है ना, क्या बोलते सोल, एक तरीके से सोल है ना पक तो एक। तो इट वाज लाइक कि ये भी सोल है क्या बेट्रिस, क्योंकि जब ये दो कर सकते हैं तो बस इसने बोला कि हम दो ही कर सकते हैं। तो या आई हैव क्वेश्चन दिस टाइप ऑफ थिंग। वो दैट्स माय गॉड, इट्स अमेजिंग। इसने हील किया है सुबारू को। जब सुबारू को पेट काट दिया था ना, किसने काटा था, क्या नाम था उसका, एल्सा ने सुबारू का पेट काटा था ना, तो इट वाज लाइक कि इसने हील किया था सुबारू को, बीट्रिस ने। तो इट वाज लाइक अब तो भरोसा हो चुका है बीट्रिस बुरी नहीं है। अमीलिया ने नहीं किया था, मतलब अमीलिया पे इतनी पावर नहीं है कि इतनी हील कर सके वो। तो इट वाज लाइक कि
या उसने किया था तक तो लिटरली एक भी क्लू नहीं मिला गाइज। मैं लिटरल अब तक बहुत ज्यादा कंफ्यूज हूँ। मेरे को एक क्लू नहीं मिला ऐसा कि मैं पता चला पाऊँ कि कौन है। ठीक है बट हाँ इतना क्लू मिल चुका है कि बेट्रिस नहीं है, पक नहीं है, अमीलिया नहीं है, ठीक है, एंड ये तीन नहीं है। ठीक है अब बचा रोजवाल, क्योंकि जब उसमें रोजवाल आ रहा था तो उसके घुंघरू जब बजे थे तो वो घुंघरू जैसी आवाज उस समय ही आई थी। ठीक है तो इट वाज लाइक कि मेरे को रोजवाल पर 80% शक हो चुका है कि वो रोजवाल ही था जिसने सुबारू को मारा। एंड यार रोजवाल को शक भी था सुबारू पे, या ऑब्वियसली बहुत सीधी सी चीज है ये, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड। お屋敷で出される最高級の茶葉にバチが当たりそうな感想ね。 ये गेस्ट बन के रह रहा है इस बार इधर। इधर रेड ओगरे एंड ब्लू ओगरे। ओके ओके सो इतना डिफिकल्ट नहीं था, मैं समझ गया सिंबोलिज्म। ठीक है ये रैम और राम है ना, ब्लू ओगरे रैम और रेड ओगरे राम। ठीक है तो ये सिंबोलिज्म है, अभी ये स्टोरी बता रहा है दोनों की। बट सुबारू क्यों बता रहा है, मतलब लाइक सुबारू सही में स्टोरी बता रहा है या फिर इन दोनों को डिपिक्ट कर रहा है, आई डोंट नो। रेड ओगरे से लोग डरते थे। ओके। तो ब्लू ओगरे ने जाने। 悲しいお話だわ。そうだな。でも俺は優しい話だと。बहुत तो मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि ये स्टोरी इनको डिपिक्ट कर रही है राम और रैम को, बिकॉज उसने ब्लू और रेड ओगरे बोले और राम भी एकदम से सैड हो गई। तो क्या मे बी ये डिपिक्शन है क्या, मैंने क्लू ढूंढ लिया क्या गाइज, मैंने क्लू ढूंढ लिया क्या? अगर मैंने क्लू ढूंढ लिया तो दैट वाज सो अमेजिंग। じゃあ、お前は鬼二人はどうすりゃよかったと思うんだ。赤鬼は本気で人間と仲良くしたいなら、角でも折って人里へ降りればよかったのよ。青鬼が見ていられなくなる前に身を切るべきだった。broken his horn?
वेट वेट, ब्रोकन इज हॉर्न। 青鬼が見ていられなくなるのよ。 हाँ मैं समझ गया। अभी बोलिए कि तुम कौन से ओगरे के साथ फ्रेंड बनना चाहोगे, रेड ओगरे या ब्लू ओगरे। तो अब ये यहाँ से ही मेरे को, मैं लिटरली श्योर हो सकता हूँ ये इनकी स्टोरी डिपिक हो रही है, रैम की और राम की। तभी इन दोनों की इतनी नहीं बनती साथ में। इट वाज लाइक कि हाँ यही स्टोरी है। つまらない答え。どっちとも仲良くしたいだなんてお客様は浮気症で優柔不断ね。いつか後悔するわ。 नोबल ड्रैगन। वेट व्हाट इज दिस? कोई ड्रैगन प्रोटेक्ट करता है इस पूरे किंगडम को, ही बोल रही है। इसमें ड्रैगन एग्जिस्ट करते हैं क्या, ड्रैगन? そうね、割とあっけなく。竜が何を求めているのかそれはわからない。今の状況で竜がどう動くかは神のみぞ。いいえ、竜のみぞ知るってところだわ、お客様。ड्रैगन। その話はしたくない。長いしすぎたわ。お客様、夕食の時にまた呼びに上がります。विच की स्टोरी आती चली गई है। さっきのお話、鬼のことだけど、レムには聞かせないでちょうだい。あの子はきっと嫌がるお話だから。 व्हाट द फक। スバル、いろいろありがとう。何かあったらいつでも寄ってね。 ये जा कहाँ रहा है? ओ अच्छा, ये जानना चाहता है कि कौन मारता है इसे। दैट्स वाई ये यहाँ पर आया है। ब्रो ओके, मैं समझ गया, यहाँ पर रुकेगा ये। 今回はレムの買い出しがなかったな。純粋に俺の食材が浮いたからか。日没までまだあるってのに。集中だ、集中。 इसने अपने आप को बांध लिया था। 見た。見たぞ。鎖の音の正体。しかし मैंने सही कहा था, वो वही स्पाइक वाला गोला, उसकी तो बात कर रहा था मैं। 完全に相手の手のひらの上で踊らされたってことか。 है कौन ये जिसने मारा इसे? 来るなら来いや。 ब्रो से डर नहीं लग रहा क्या? ओके, से क्या डर लगेगा भाई, वैसे ही बट स्टिल यार, कौन है ये? 仕方ありません。
ってもらえるのが一番だったんですが。嘘だろレム。Are you literally fucking kidding me? Bro, रैम है. It's रैम. मेंशन में भी इसने ही मारा था इसे इतनी गंदी तरीके से. बट क्यों? मेरे को लगा राम होगी. It's RAM, okay. That doesn't make a sense at all. क्योंकि ऐसा कुछ इस पे तो बिल्कुल शक ही नहीं गया था मेरा. मेरे तो राम और रोजवाल पे था पूरा शक. It's fucked up, bro. It's fucked up. Literally, I can't believe this. Okay, मैं जानना चाहता हूँ कि क्यों है रैम ने ऐसा क्यों किया. तो ओके गाइस, 6 और 7 एपिसोड दोनों लिंक है. तो ऑब्वियसली लेट जंप टू द नेक्स्ट एपिसोड, द 7th एपिसोड. तो उससे पहले 6th एपिसोड के बारे में बात कर लेते. इट वाज लाइक कि आई कांट बिलीव कि ये हो रहा है. मतलब इतना सा भी शक नहीं गया मेरा रैम पर. कैसे जाता भाई. बट हाँ, जब 5th एपिसोड था उसमें रैम सुबारू की तरफ देख तो रही थी थोड़ा वैसे तरीके से. इट वाज लाइक कि बट मे बी पता नहीं. बट नहीं यार, रैम पे शक नहीं गया थोड़ा सा भी. उनने ऐसा कुछ प्लॉट ही नहीं किया कि रैम पे शक जाए. बट इट्स रैम. आई कांट बिलीव इट कि वो रैम है जिसने सुबारू को मारा. फक्ड अप है भाई सीन. ओके गाइस, मीट यू इन द नेक्स्ट एपिसोड ऑफ ReZero. एंड आई वांट, मैं चाहता हूँ कि भाई सुबारू अब ना मरे. प्लीज प्लीज स्टॉप किलिंग सुबारू. सुबारू को मारना बंद करो प्लीज यार बेचारा. ओके गाइस, मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो. तब तक बाय बाय. कीप वॉचिंग एनीमे.